छोटे मोटे कंस्ट्रक्शन है, बड़े बड़े कंस्ट्रक्शन में बड़े में नहीं हो चक्कर, बड़े में खुलो एरिया मिला भैया, बड़े में खुलो मेरा एरिया है यार। तुम बाहर सिटी आके देखो तुम लगाता है साइड देखी 10 मंजिला बिल्डिंग या खड़ी, 10 मंजिला बिल्डिंग या खड़ी, वो 2 ही मंजिल की है। तुम्हें फिर तो बीच बनाने हैं जो तो कुछ नहीं हो रहा, समझ रहे हो? मकान अगर ना होता तो कोलम गिर जाएगा, बढ़ जाओ, कोलम ना गिर जाओ। इतने में गिरे, इतनी तक गिरे, इसी से की वजह से पत्थर फेंक सका, ज़्यादा ना है, ज़्यादा ना है। कॉलम जो है लटकी हुआ देखो 8 फीट लंबी दीवार पूरी कॉलम के सीढ़ी देखो ऊपर देख रहे हो सीढ़ी की वजह से लटकी हुआ सीढ़ी ना होती तो टूट जाती।
सिटी में कहो डायनामाइट से फोड़ दे, जैसे 10 मंजिल दीवार हैगी 2 मिनट में ढह जा, डायनामाइट लगाओ वरना पड़ंदा बम फूटे पिलरन में जितने नीचे के हैं वो बीच वाले यूट्यूब पे देखिए अपने आप समझ में आ रही पूरी बिल्डिंगें कर जाती 2 मिनट में दोस्त। छोटी मोटी आए तो कहा है बे में यूज़ होती है जो बगल में ना हो जाए तो चिपकी है ई में लगाए डायनामाइट जो फूट जाए। अरे यूट्यूब पर डाल भी यूट्यूब एक दिन इनकी यहाँ है सुबह यहाँ है। कितने बजे आ जाते बंदे 9 बजे और जिम्मेदारी को कहाँ करा दिल लोगों ने ये वो उठा खाए नहीं ले रहा जब वेट के वजह से कॉलम जैसे एविडेंस हो गई है ना दे दो उसे आगे कर लो यार। कॉलम खराब हो जाए गड़बड़ हो जाए कॉलम डिस्टर्ब हो जाए तो गड़बड़ हो जाए समझ रहे ठीक है आगे होगा वो। हमने गैलरी बनाई थी 3.5 की इसमें कॉलम भी ऐसे ही गड़बड़ कर दो ऊपर 3 फीट की गैलरी होती 3 की तो 2.5 की बच्चे पूरे घर की इसको भी हो जाएगी मैया हो जाती सीढ़ी की वजह से क्या है हम इतनी टेंशन न लो उनको लेना टेंशन तुम क्या कर लो मान लो उन्हें गलत कजू कर रहे हो तुम क्या कर लो काम तो वो कर रहे हो वो ऊपर है कि नहीं है वहाँ टेंशन ले सिखाओ जो हो रहा वो देखो मजा लो। मजा मतलब टेंशन न लो जो है तो सीढ़ी है ना सीढ़ी ना हो तो गिर जाती है। एक महीना तो होगा ये तो मैं करूँ अब इतने सीधे भी ना करना हम अपनी जगह वो छोटे वालों की खाना उन्हीं को लगाओ काम तो है वैसे सही आ तुमने डायरेक्ट बात ना करी हुई है बात कर रहे पल्ली टूट रही अब वो आराम से गिर जाने वो हवा में टंगो अरे भयंकर कितने प्यार से टंगो इतनी मजबूत होती पहले की दीवार देखो तो कछू सपोर्ट नहीं है वो कछू ना कोई बीम है ना कछू है। बता के करेंगे नहीं तो ऐसी तैसी हो जाए फेंक जाए हम लोग go! Let's go! Let's go! आए थे आप बल्ली हटवा दो बल्ली टूट रही है कौन सी है गिर गई कोई नहीं गिरी बल्ली टूट गई बल्ली हटा रहे बल्ली टूट रही
भूकंप सो आ रहा हो घर में तो। ई तरफ आ जाओ, ई तरफ यार, गिर ना जाए वो। कछू बहुत बच का जान तो बचे। ऐसा लग रहा है जैसे भूकंप आगा होगा ये। कहाँ हो बताओ। रोजा वे न काटो। अबे जेसीबी से तो तोड़ो ही नहीं इतने, जो भी तोड़ो तो इतने से तोड़ो नहीं। वही वही आधा एक घंटा पहले आई। साढ़े 6 बजे कुछ नहीं रहा है। कॉलम है ना ये, बीम ऊपर से बीम है ना, वहाँ देख रहा जॉइंट, यही से तो जो लटको है वो बीम जुड़ी ना वो में। मेन कॉलम बीम तो रहता ही है। वो तो क्या कर ले।